वेटिंग लॉन्च न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन। आप 1 घंटे के लिए यहाँ 20 रुपये लेते हैं। आप इसमें आ रहे हैं तो सोचिए ट्रेन आपका कैंसिल हो रहा है तो आप इसमें वेटिंग कर सकते हैं। सिर्फ प्रति घंटे का 20 रुपये। लॉन्च ऑफ एंट्री चार्ज 20 रुपीज़ पर आवर्स पर पर्सन। बच्चे लोगों के लिए सिर्फ 10 रुपये है। एजेड के लिए सिर्फ 20 रुपये। थैंक यू।